जानवरों के मजेदार कारनामे देखने के लिए तैयार हो जाओ भाई। सबसे पहले ये है यमराज जी का भाई साहब, जो सबका हिसाब किताब करने के लिए पानी में उतरा है। एक खटोला जेल के भीतर, एक खटोला जेल के बाहर। उसके बाद ये बंदा जो घोड़ा को देखकर हंसने लगता है। अरे गुलुआ तू यहाँ पर क्या कर रहा है रे? अरे कुछ नहीं, बस यही सोच रहे हैं कि हमार दुल्हन कैसा निकलता है, कहीं हमरो ड्राम में रख के सीमेंट बालू से नहीं जमा दे।